फाइनेंस की फैसिलिटी डिस्काउंट बाजार पे अवेलेबल है। आपको कोई भी सामान लेना हो घर का, चाहे वॉशिंग मशीन, फ्रिज, एसी, कूलर, आरओ, वाटर प्यूरिफायर, कुछ भी लेना हो, सारी चीज़ें मिल जाएगी और बहुत अच्छे रेट्स में मिलती है। उसके साथ साथ फाइनेंस की फैसिलिटी भी अवेलेबल है। मतलब आप दिल्ली के आईडी हो या बाहर की आईडी लेकर हम आपको फाइनेंस करके देंगे। उसके अलावा एक्सटेंडेड वारंटी भी आपको हमारे पास मिलती है। और सबसे बड़ी चीज़ ओपन बॉक्स कैटेगरी, जिसपे माइनस स्क्रैचेस वगैरह आपको प्रोडक्ट पे मिल सकते हैं, उस पे हम आपको Amazon के प्राइस से 50% तक का डिस्काउंट देते हैं। कैटेगरी वाइज डिस्काउंट सारा अलग अलग होता है। प्राइस और डिस्काउंट जानने के लिए नीचे दिए गए नंबर पे कॉल कीजिए, हमारा स्टोर विजिट कीजिए।